जो फजर में नहीं उठता, नमाज नहीं पढ़ता, ये नशे में, ये टुन है। और अगर इन बातों को सुनकर इसका नशा न टूटा तो मौत का फरिश्ता इसका नशा तोड़ेगा फिर, और उसका फायदा कोई नहीं होगा। नमाज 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 5 वक्त, कोई गुंजाइश नहीं नमाज छोड़ने की। आप बूढ़े हो, बीमार हो, नमाज पढ़ो। वुजू नहीं कर सकते, तयम्मुम कर, नमाज पढ़नी है। खड़े होकर नहीं पढ़ सकता, बैठ के पढ़, नमाज पढ़नी है। बैठ के नहीं पढ़ सकता, लेट के पढ़, नमाज पढ़नी है। ये कौन है? ये जनाजों में बड़े एहतमाम से आते हैं और बयान भी सुन चुके हैं हजारों दफा, लेकिन फजर नहीं पढ़ते, जोर में नहीं उठते दुकान से।